दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल दीपक फार्मेसी पर। और आज हम आपको बताने वाले बेनाड्रिल सिरप के बारे में कि इसे पीने से हमें क्या फ़ायदा होता है, ये उसमें कौन क्या क्या कॉम्पोजिशन होता है, कितना रेट है इसका और कहाँ पे हमें ये दवा मिल सकती है और कितना इसका एक्सपायरी डेट होता है। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो बेनाड्रिल कफ सिरप, ये दवा मैन्युफैक्चर्ड बाय मतलब कि जिस कंपनी ने बनाया उसका नाम है JNTL कंज्यूमर हेल्थ इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। ठीक है, जो कि बेंगलुरु में है। तो एड्रेस आपका दिया हुआ है, देख लीजिए। और कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें कॉम्पोजिशन है डिफेनहाइड्रामाइन, हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम स्ट्रेट एंड इथानॉल सिरप, बेनाड्रिल कप सिरप। इसका डोसेज जो है, चिल्ड्रन जो है 4 साल से लेकर 6 साल तक के बच्चों को हाफ टेबल स्पून 2.5 ml सुबह शाम, ठीक है। और चिल्ड्रन 6 to 12 मंथ मतलब कि 6 से लेकर 12 साल के बच्चों को 1 टेबल स्पून 5 ml डोज जो है सुबह शाम बीडी डोज में दे सकते हैं। एडल्ट एंड चिल्ड्रन मतलब कि 12 साल से ऊपर जितने भी हैं एडल्ट तक, तो वो 2 चम्मच सुबह शाम पी सकते हैं। तो और इसमें कंटेंट्स की बात करें तो 5 ml डिफाइन हाइड्रोमेन हाइड्रोक्लोराइड 14.08 mg है। अमोनियम क्लोराइड IP 138 mg। सोडियम स्ट्रेट 57.03 mg। एथेनॉल 95% IP 0.2625 ml। और कलर की बात करें तो कैरमोसिन, सनसेट येलो, FCF, रीथ्रोसाइन, क्रेमल NF। और खांसी में ये आपको बहुत अच्छे से काम करेगी। खांसी, सर्दी और गले में खराश, कफ कोल्ड एंड शोर थ्रोट। गले में खराश वगैरह है, सर्दी है, कफ है, बलगम है, उस सब में आपके लिए बहुत अच्छा ये वर्क करता है। और इसके रेट की बात करें तो 155 रुपये इसका MRP रेट है। ये बना है आपको दूसरा महीना 2024 ईस्वी में बना हुआ है। और 2 साल का इसका एक्सपायरी डेट है 2026 में इसका एक्सपायर। तो मतलब लगभग 2 साल के लिए एक्सपायरी टाइम होता है इसका। और साइड इफेक्ट की बात करें तो बहुत से लोगों में इसका साइड इफेक्ट होता भी है, लेकिन वो समय के साथ साथ सब ठीक हो जाता है। यदि आपको कोई साइड इफेक्ट इस दवा को पीने से हुआ हो तो हमें ज़रूर कमेंट कीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।